हमारे धमाकेदार वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और आज फिर से लेकर आए हैं हमारी दुकान का ट्रेंडिंग सेट दोस्तों, जो कि लाइट का डेकोरेशन जबरदस्त रहने वाला है और फुल पावर म्यूजिक सिस्टम रहने वाला है। कस्टमर लेने के लिए कहाँ से आए, कस्टमर से बात करते हैं। भैया नमस्कार। और भैया क्या नाम है? रुपेश। और भैया अपना? तो अंकित भाई, इसको क्या में लगाओगे आप? ट्रैक्टर में लगाओगे। आवाज सुने, आवाज कैसी लगी? एक नंबर। इज्जत से मामलो। तो गाँव किसे बताइयो? करवर। तो वैसे वहाँ से कैसे चलेगी यार? सुमित सुलानो जो अपने स्पीकर वहाँ भी बहुत सारे जाते हैं, बहुत सारी जाते हैं ना, तो ट्रेंडिंग में ना। तो भाई